हेलो मेरे दोस्तों, कैसे हो आप लोग? फिलहाल तो सब मस्त होंगे। तो देख सकते हो गाइस, ट्रैक्टर में कुछ चेंज दिख रहा होगा आपको। वाह, क्या लग रहा है भाई ट्रैक्टर का चक्का। रुको रुको रुको, एक मिनट गाइस। अब चलते हैं। ट्रैक्टर में कुछ चेंज लगा। टायर देखो भाई, अगला टायर। ट्रैक्टर का अगला टायर देखो गाइस, क्या लग रहा है भाई, एकदम तगड़ा लुक। स्वराज का एकदम तगड़ा वाला लुक आ रहा है भाई। तो हम चल रहे हैं बाहर। अपनी थार तो इधर ही है। थार को भी अभी दिखाऊंगा कुछ देर में आपको थार को भी दिखाऊंगा। तो चलते हैं गाइस बाहर कीचड़ की तरफ। थोड़ा उधर ही मस्ती करेंगे हम लोग। आजा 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 राजा मनैया आजा। ओ मेरी भाई, अभी चेक कर रहा हूँ ना, इसलिए आराम आराम चला रहा हूँ। सामने से बस आ रहा है भाई। चलें बस वाले के परेशान करें क्या? नहीं, परेशान नहीं करते हैं, क्योंकि अभी 9 फार, इसमें 9 फार है ना। 3 3 6 3 3 9 12 फार है भाई। बड़ा वाला है। चलो लेट्स गो। कैमरा का एंगल चेंज करता हूँ। तगड़ा लग रहा है लुक भाई। मच्छर काट रहा है यार जहाँ पे हूँ मैं। ओ भाई, लगा दे क्या यहीं से? थोड़ा हम कम बोलेंगे, थोड़ा गले में हमारा दिक्कत है ना, इसीलिए। अबे मच्छर मत काट। लुक देखो गाइस, क्या लुक आ रहा है। बार बार ट्रैक्टर बंद हो जा रहा है यार मेरा। खेत में एंट्री ले लिया, मतलब कि कीचड़ में मैंने एंट्री ले लिया। देख सकते हो टायर भाई चल तो रहा है। अब डाउन करने का समय। हाँ, अब डाउन। अब देखते हैं भाई पावर। ओ भाई खींच दिया यार ये तो। अबे क्या हो गया? अब हमें थार को लाना पड़ेगा, एआई से उसको चालू करते हैं। ओके, बच गए। अबे थोड़ा कम काम कर रहा है क्या मोबाइल?
तेरी मच्छर की अबे गाली दे दे क्या मच्छर को। फिर से बच गए भाई, हैवी ड्राइवर हो गए हम, नहीं तो घर में ही ठोक देते। घूम जा मेरे भाई, घूम जा यार। देखो फिर घूम ही नहीं रहा है। अबे घूम जा यार, काहे रुला दे रहे हो भाई मेरे को, घूम जा यार। भाई मोबाइल का कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया। ठोक दिया मैंने, इस बार जानबूझ के ठोका मैंने, मगर गाड़ी में कुछ भी खरोच नहीं आया। जल्दी यार, पोको कंपनी का मोबाइल लेंगे यार। घर वाले से बोले, हमारे घर वाले नहीं दे रहे हैं, तो भाई के गोलक फोड़ के लेंगे हम पोको। भाई को भी भाई चलाएगा। फिर से ठुक गया, घूम ही नहीं रहा है। सिर्फ उसको भाई चलाएगा। मैं उसको वीडियो बनाऊंगा, उससे वीडियो बना के डालूंगा भी। बस अपना मोबाइल में चलाऊंगा, उसको पोको दे दूंगा। अबे फिर से ठुका। अबे यार 6 मिनट हो गए इधर ही। हम सोचे थे थोड़ा मस्ती करेंगे। चलो अभी है समय 4 मिनट। सर चक्का कम दिख रहा है ना। क्या कीचड़ फेंक रहा है यार। अभी मच्छर काट रहा है बहुत। अब चलो, ट्रैक्टर ऑन कर दिया भाई। हाई पावर लगा दो। हाई पावर भी लगा दिया ट्रैक्टर। बंद करता हूँ, अब उस ट्रैक्टर पे जाता हूँ, थोड़ा ऑफ करता हूँ। ऑन कर दिया। कहीं नहीं चल रहा। जाओ फोन आओ था, जाइए। अबे भाई मोबाइल काम नहीं कर रहा, मोबाइल धोखा दे दिया। अच्छा अब नहीं होगा इससे, इससे ज़्यादा अब नहीं होगा। थोड़ा और डाउन करते हैं, अब चलते हैं। भाई पहले मोबाइल सही था ना, ट्रैक्टर वैक्टर बहुत अच्छा चलता था। जब से मोबाइल मेरा ख़राब हुआ है, ट्रैक्टर अपने आप बंद हो जा रहा है भाई। जैसे कि स्क्रीन ले नहीं रहा है भाई इसका। देखो बंद, अभी कुछ देर में बंद हो जाएगा। फिर बंद हो गया। खराब यार, मोबाइल हुआ ख़राब। देखो घूम भी नहीं रहा। तो गाइस चलते हैं घर की तरफ। भाई कुछ नहीं हो रहा है यार, क्या करेंगे हम, कैसे वीडियो बनाएंगे। कल कोई जुगाड़ लगाते हैं भाई। अच्छा पीछे लेते हैं।
पीछे तो जा रहा है। अभी कर दे क्या? मगर समय नहीं है यार। चक्को चढ़ा दिया हम 9 फार पे। वही इतना ज़्यादा 9 फरवा अंदर है ना, दिख भी नहीं रहा है। अबे घूम जा बस, चल जा भाई घर की तरफ। अबे इधर ही ब्लास्ट होगा क्या मेरी कार? तो शॉर्टकट लेते हैं। ओ भाई, ओ भाई, थोड़ा से चला तो। अबे घूम, इधर इधर घूमना है। ब्रेक नहीं लग रहा है। अब जाके ब्रेक लगा है। अबे मत जा, मैं जब तक घर में ना चला जाऊं। तो गाइस मैंने क्या कहते हैं, थार को अंदर लेकर आ गया भाई। अब ट्रैक्टर को लाऊंगा बाद में। टाटा बाय बाय। वीडियो को लाइक करना और सब्सक्राइब कर देना। टाटा बाय बाय।